एक दिन आर्यन और सिया जंगल की सैर पर गए। चलते चलते उन्हें एक खूबसूरत और अनोखा पक्षी दिखा जो पेड़ की डाली पर बैठा था। उसका रंग नीला और सुनहरा था और उसकी आवाज मीठी सी लग रही थी। क्या हम इसे पकड़ सकते हैं? दिया नहीं, यह जंगल का हिस्सा है। हमें जानवरों को उनकी आजादी के साथ रहने देना चाहिए। पक्षी ने उनकी बातें सुनी और मुस्कुराकर बोला, धन्यवाद बच्चों, आपने मेरी आजादी का सम्मान किया। इसके बदले में मैं तुम्हें एक तोहफा दूंगा। पक्षी ने अपने पंखों से जादुई रोशनी फैलाई और अचानक आर्यन और सिया को जानवरों की भाषा समझ में आने लगी। सिया ने खुशी से कहा, ये तो जादू है। हमें हमेशा प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए। पक्षी मुस्कुराते हुए उड़ गया और बच्चों ने वादा किया कि वे हमेशा प्रकृति और जानवरों का ख्याल रखेंगे।